हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये सेंट्रो का टावर है दोस्तों। इसका प्रॉब्लम है दोस्तों, इसमें बूफर नहीं बज रहा है, स्कूटर वगैरह बज रहा है, क्लियर साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। आप हमारे वीडियो पे बने रहें, मैं आपको फुल जानकारी दूंगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करूँगा। तो देखिए यहाँ पे मैं इसे ओपन कर चुका हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसका जो कैपेसिटर है बिल्कुल ब्लास्ट हुआ है। आप देख सकते हैं, देखिए मैं इसका वैल्यू दिखा रहा हूँ कितना है। तो दोस्तों ये 25 वोल्ट और 3300 यूएफ का है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सेम वोल्ट का डालना पड़ेगा दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे इसे आपको लगा के दिखाऊंगा। देख सकते हैं दोस्तों, मैं यहाँ पे इस कैपेसिटर को मैं बाहर निकालूंगा और सेम वैल्यू का कैपेसिटर मैं लगा के दिखाऊंगा आपको। तो वीडियो पे बने रहे दोस्तों। देखिए मैं यहाँ पे इस कैपेसिटर को बाहर निकाल रहा हूँ। तो दोस्तों हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि आने वाला वीडियो जो है आपको मिल सके सबसे पहले। और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं एक कैपेसिटर को निकाल चुका हूँ। यहाँ पे मैं दूसरा कैपेसिटर को भी बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों कैपेसिटर ख़राब हो जाने से आपका जो है स्कूटर में भी क्लियर साउंड नहीं आएगा और आपका बूफर तो साउंड आएगा ही नहीं, वो साउंड ज़्यादा क्लियर नहीं आएगा। तो यहाँ पे इसे मैं अब देख सकते हैं 25 वोल्ट का है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं कैपेसिटर को चेंज कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये 25 वोल्ट का है। तो चलिए मैं इसे लगाते हैं दोस्तों। यहाँ पे देखिए तो दोस्तों यहाँ पे मैं कैपेसिटर को लगा चुका हूँ। चलिए मैं इसे सोल्डिंग करते हैं दोस्तों। उसके बाद मैं आपको लाइन देके चेक करूँगा क्या मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या नहीं। तो दोस्तों आप वीडियो पे बने रहें और हमारे चैनल पे नए हैं दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, ताकि आने वाला जो वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले, और लाइक शेयर करें। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मेरा कैपेसिटर जो है वो लग चुका है। यहाँ पे मेरा कैपेसिटर जो है वो कंप्लीट हो चुका है, लग चुका है। तो देख सकते हैं बिल्कुल फ्रेश तरह से लगा चुके हैं दोस्तों। यहाँ पे लगाने से पहले आप दोस्तों यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं, कैपेसिटर पे माइनस प्लस का मार्क दिया रहता है, आप देख के ही लगाएं। तो दोस्तों चलिए मैं इसे सेट करके आपको दिखाते हैं क्या मेरा साउंड वगैरह सही आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इस ग्रुप को लगा चुका हूँ दोस्तों। तो चलते हैं, अब आपको मैं यहाँ पे चेक करके दिखाते हैं क्या मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको लाइन देके दिखाते हैं, तब वीडियो पे बने रहे। FM mode, AUX mode, Bluetooth mode। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।